میں اس تقریب کے مہمان خصوصی عزت ماب جناب عمران خان وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنے قیمتی خیالات کا اظہار کریں. عزت ماب جناب عمران خان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. میں پہلے تو طارق آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ نے جو بات کی کہ انسان نے تو چلے جانا ہوتا ہے اور اصل میں وہ کیا کام کر کے جاتا ہے وہ فیصلہ اس پہ اللہ کرتا ہے کہ اس کی آخرت کیا ہوگی. تو یہ تو میں کئی دفعہ سوچتا ہوں کہ اور لوگ اس طرح کیوں نہیں سوچتے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ سمجھ ہر انسان سمجھتا ہے کہ اس نے کبھی اس دنیا سے جانا ہی نہیں ہے, اور وہ پھر جب اس دنیا کے لیے رہتا ہے تو وہ پھر مختلف طریقے سے رہتا ہے. میں سب سے پہلے تو آپ کو مبارک دیتا ہوں, سیکرٹری صاحب آپ کو, عمران زیب آپ کو, ڈی جی صاحب تھے ان کو مبارک دیتا ہوں کہ یہ آپ نے جو اب شروع کیا کام, یہ تو صرف شروعات ہے لیکن یہ اس لیے امپورٹنٹ تھی کہ شروع کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. چیزیں انسان بڑے بڑے پروجیکٹس لانچ کرتا ہے یا بڑے بڑے خواب ہوتے ہیں وہ شروع ہی نہیں ہوتی. وہ چائنیز پروورب ہے کہ ہزار میل کا سفر کرنے سے پہلے ایک پہلا قدم لینا پڑتا ہے. تو یہ جو فرسٹ اسٹیپ ہے یہ کافی مشکل ہوتا ہے. میں نے زندگی میں جتنی بھی مشکل چیزیں کی, مثلا کینسر ہاسپٹل بڑا مشکل کام تھا, لیکن 5 سال لگے پہلا قدم اٹھانے میں. 5 سال لگے. 5 سال میں دنیا میں ملتا رہا, ڈاکٹر سے باتیں کی, امریکہ بھی گیا کہ کیسے کینسر ہاسپٹل بنے گا. تو وہ جو جب تک وہ گراؤنڈ بریکنگ نہیں ہوئی 5 سال بڑے مشکل گزرے. اور ہر چیز کا جو پہلا قدم ہوتا ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے. تو یہ ہمیں 1.5 سال لگا یہاں پہنچنے میں. اس کی وجہ ہے کہ ہمارے پاس پورا سٹرکچر بنانا پڑا, نیا ہاؤسنگ اتھارٹی بنانی پڑی, پھر اس کو اسمبلی سے پاس کرنا پڑا, اس سے پہلے ٹاسک فورسز بنی کہ سوچا کہ یہ کیسے, یہ ویژن کہ ہم نے اس ملک میں 50 لاکھ گھر بنانے ہیں 5 سال میں, اس کو کیسے گراؤنڈ پہ لے کے آنا ہے. اور بڑی آپ سب جانتے ہیں کوئی بھی جب ایک ہٹ کے کوئی پروگرام ہوتا ہے جو آف دا ٹروڈن پاتھ, وہ جو پروگرام ہوتا ہے اس میں ہمیشہ اسکیپٹسزم ہوتی ہے. اسمبلی میں ہم نے سنا کہ جی کدھر ہیں, جیز کدھر ہیں, گھر کدھر ہیں, نیا پاکستان کدھر ہے, گھر. تو یہ جو آپ نے پہلا جو موو کیا اور یہ جو سارے یہ جو اور بڑا پیچھے اس کے مجھے پتہ ہے کہ اس میں بڑا کام گیا ہے, بڑا اس میں جو ابھی ڈی جی صاحب نے بھی کہا کہ اس میں بڑی تیاری کر کے یہاں تک پہنچے ہیں, اور اس کے بعد آسان ہوتا جائے گا کام کیونکہ اب آپ نے جو بریک تھرو کر دی ہے, ایک لوگوں کو جو پاتھ فائنڈ کر دیا, لوگوں کو جب پتہ چل گیا اب آسان ہوگا ہمارے لیے, کیونکہ گورنمنٹ کے پاس تو کبھی بھی پیسہ نہیں تھا یہ گھر بنانے کے, یہ 50 لاکھ گھر بنانے میں, یہ تو ہمیشہ پرائیویٹ سیکٹر نے بنانا تھا, گورنمنٹ نے فسیلیٹیٹ کرنا تھا. تو وہ جو سفر ہے وہ شروع ہو گیا. میں خاص طور پہ خوش ہوں فورکلوجر لور جو کل جو ہماری ہائی کورٹ نے بڑی دیر کے بعد, 1.25 سال ہم انتظار کر رہے تھے اور آخر میں یہ قانون ہائی کورٹ نے یہ ججمنٹ دے دی ہے. اس سے ایک بہت بڑا انقلاب آنے والا ہے, اور وہ کیسا انقلاب ہے, وہ یہ کہ آپ یہ سوچیں نا کہ امریکہ میں, انگلینڈ میں 80% جو گھر بنتے ہیں وہ سارے فائنانسڈ ہوتے ہیں بینک سے, مارگیج سسٹم ہے ان کا, اور ملیشیا میں 30% گھر ہیں, ساری جو گھر بنتے ہیں وہ فائنانسڈ ہوتے ہیں بینکنگ سے. ہندوستان میں بھی 12% پہ پہنچ گئے, لیکن پاکستان میں 0.2% ہے فائنینسنگ, اور اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ
बैंक्स पैसे नहीं देते थे, उनका ख्याल था कि वो रिट्रीव नहीं कर सकेंगे अपने पैसे। तो ये जो कल कानून पास किया गया है, इसका अभी आप देखते रहेंगे, इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट आएगा। मतलब कि आप फाइनेंसिंग अवेलेबल होगी, गवर्नमेंट के पास जो पैसा नहीं है और ना ही कभी गवर्नमेंट इतने घर बना सकती है, ये अब प्राइवेट सेक्टर आएगा और फाइनेंस करेंगे पाकिस्तान के बैंक इनको। मुझे ये एहसास है कि अभी इंटरेस्ट रेट हमारा काफ़ी ऊंचा है और उसकी वजह ये है कि हमारी जो हमारी माशी हालात थे और जो इन्फ्लेशन थी, जो हमारी महंगाई थी, उसके लिए ज़रूरी था कि हम मॉनेटरी पॉलिसी अपनी इंटरेस्ट रेट हाई रखें। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, सारी अब फिगर्स दिखा रही हैं कि महंगाई अब नीचे जा रही है और इसकी वजह से इंशाल्लाह अब आप देखेंगे इंशाल्लाह कि इंटरेस्ट रेट भी नीचे आएंगे, तो ज़्यादा आसान हो जाएगा लोगों के लिए कर्जे लेके अपने घर फाइनेंस करने के लिए। अब इसका जो अब हमारा जो आगे सोच है, उसमें जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है, जिसको अब हम पूरी कोशिश कर रहे हैं फैसिलिटेट करने की, और भी इसमें बड़ी मीटिंग्स हुई मुसलसल कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के साथ कि कैसे रुकावटें दूर करें, जो वर्ड है ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस, कैसे उनके लिए आसानियां पैदा करें, और वो कर भी रहे हैं और इंशाल्लाह मुसलसल आगे भी करते जाएंगे। जो जो रुकावटें आएंगी वो हम दूर करेंगे और उसी के लिए तो नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी बनाई गई थी। इसकी इम्पॉर्टेंस सिर्फ ये नहीं कि लोगों को घर मिले, ये तो एक इसका सबसे बड़ी अहम चीज़ है कि हमारा तनख्वाहदार तबका, जिसके पास कैश ही नहीं है घर बनाने के लिए, ख़रीदने के लिए, उसके लिए ये एक हम सिस्टम लेके आए, फाइनेंसिंग लेके आए कि वो अपने घर बना सके। जिस तरह ये फेडरल एम्प्लॉयज़ हैं, इनके लिए कि कभी भी अपनी तनख्वाह में घर नहीं बना सकते, लेकिन ये फाइनेंसिंग इनके लिए हम अवेलेबल कर सकते हैं। और इस तरह के प्रोजेक्ट्स में सारे अपने लिए, क्लास फोर का वर्कर भी अपने लिए घर बना सकता है, आम पुलिस वाला भी, उसको अब उम्मीद हो जाएगी कि वो अगर काम करेगा अपने दौर में, वो इस सिस्टम के ज़रिए वो भी घर बना सकेंगे। तो इसका फ़ायदा एक तो ये कि जो तनख्वाहदार तबका है वो अब उम्मीद रखेगा कि वो भी, उनके भी अपना घर हो, ये बड़ी चीज़ है। अपने सबको ये कॉन्फिडेंस हो कि मैं आखिर में मेरे पास एक जगह जाने के लिए जो मेरा घर है। और ये हम मुझे अफसोस है कि हमने कभी इस गौर किया ही नहीं इस चीज़ के ऊपर कि हम लोग क्या पैसे वाले लोग, हम हाउसिंग स्कीम्स बनती हैं बड़ी बड़ी पैसे वाली, लेकिन आम जो निचले तबका के लोग हैं जिनके पास पैसा नहीं, वो क्या करते हैं। और इसलिए ये जो हमारा प्रोजेक्ट है, इसका मकसद ही उनको, उनके लिए घर बनाना है। ये जो अकूवत का प्रोग्राम है जो हमने अभी उनको इनिशली 5 अरब रुपए की फंडिंग की है, मकसद ही ये है कि वो जो बिल्कुल सबसे निचला तबका है उनको भी हम उनके फैसिलिटेट करें। जो क्लास फोर से भी नीचे तबका है उसके लिए हमने, और ये बड़ा अच्छा, मैं डॉक्टर अमजद को, इनके जो एनजीओ अकूवत है, इसको मैं ख़ास तौर पर इनको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि ये उन लोगों को फैसिलिटेट करते हैं जो क्लास फोर से भी नीचे हैं। लेकिन इससे क्या होगा, पहले तो एक सर पे छत उन लोगों की होगी जो कि इस अब तक उनके लिए मुमकिन नहीं था। दूसरा, और इसके लिए मुझे, मैं सिर्फ एक वो इंसिडेंट बताना चाहता हूँ, मैंने अपने जलसों में भी इसकी, ये जब हुआ था 2 साल पहले या 3 साल पहले, कि कोई इकबाल एक वर्कर था, फेडरल एम्प्लॉई था, तो वो बड़ा एक तकलीफ थे उसका, मैंने वो अकाउंट पढ़ा जो अखबारों में पढ़ा कि वो रिटायर हो गया था, वो उसके उनके पास घर नहीं था, तो उसने ये पूछा कि कैसे मैं, उसको पता चला कि एक ही तरह वो घर रिटेन कर सकता है कि अगर वो ऑन द जॉब मर जाए तो उसको बेटे को मिल जाए, तो उसने खुदकुशी कर ली। तो वो मुझे एक हमेशा ही सोचा कि एक माशरा कैसे इजाज़त दे सकता है इस तरह की चीज़, क्यों नहीं फैसिलिटेट करता इस तरह के लोगों को। तो हमारी ये जो सारा ये जो अफोर्डेबल हाउसिंग है, ये टारगेट ही करेगी इन लोगों को। इससे 40 इंडस्ट्रीज़, ये अगर हम हाउसिंग, ये जो कंस्ट्रक्शन हम करेंगे, 40 इंडस्ट्री है जो इससे
इससे अटैच्ड है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से। इसका मतलब कि रोज़गार मिलेगा, और इसका जो अगला बेनिफिट है 40 इंडस्ट्रीज चलेंगी, लोगों को रोज़गार मिलेगा। और ये जो मुश्किल, हम एक मुश्किल फेज से 2019 में गुजरे हैं, तो ये जो इंशाल्लाह ये 2020 है, इसमें इनको नौकरियां मिलेंगी। जो अभी बात की बलूचिस्तान की चीमा साहब ने, ये ठीक कहते हैं, हमें अभी तक आइडिया नहीं है कि कंस्ट्रक्शन ऊपर भी जानी चाहिए, क्योंकि अब तक ये इशू नहीं था पाकिस्तान में, हमारी पॉपुलेशन डेंसिटी इतनी नहीं थी। तो ये हमारे शहर फैलते जा रहे हैं, हम जो जैसे मगरबी दुनिया है वो सारे ऊपर जाते हैं, कंस्ट्रक्शन ऊपर की तरफ होती है, अपने ग्रीन एरियाज बचाते हैं। हम हमारे देखते देखते पिछले 20 साल में सारे इस्लामाबाद, लाहौर, आप ये शहर देखें, फैलते जा रहे हैं शहर। इसके दो नुकसान हैं, एक के पोल्यूशन इससे बढ़ रही है, इससे आप केटरिंग नहीं कर सकते, अगर शहर आपका फैलता जाए आप उनको सीवरेज सिस्टम नहीं दे सकते, उनको पानी अमेनिटीज़ जो हैं वो नहीं प्रोवाइड कर सकते, या वो बहुत महंगी हो जाती हैं। लेकिन दूसरा, हमारा जो वो इलाके जा रहे हैं जिधर हमने अपनी आगे फूड सिक्योरिटी का इशू है, अनाज, जिधर हमने अपने लोगों को खाने पीने के लिए चीज़ें, जो अरेबल लैंड है वो गायब होता जा रहा है, आगे फूड सिक्योरिटी का बहुत बड़ा इशू आना है पाकिस्तान का। तो इसलिए ज़रूरत है कि अब हम, और हम आप कर कह रहे हैं कि शहरों को मास्टर प्लान बना रहे हैं, ताकि मास्टर प्लान बने और उन शहरों के इर्द गिर्द एक ग्रीन बेल्ट बने, ताकि ये फैलते ना जाएं और आखिर में जाके देखेंगे। आप अगर जहाज़ में देखें तो आप गांव भी देख रहे हैं, वो फैलते जा रहे हैं हरे एरियाज़ में। आप लाहौर को देखें, वो किधर से किधर पहुँच गया, कराची देखें, वो बिल्कुल एक कॉन्क्रीट जंगल बन गया, इस्लामाबाद देखते देखते मरी तक पहुँच गया। तो ये एक आगे जाके अब सीरियस एक कॉम हमने फैसला किया, प्लानिंग करेंगे कि ग्रीन एरियाज इन शहरों के इर्द गिर्द करें, ताकि ये शहर फैले ना और ये ऊपर अब जाए। तो इसलिए हमने अब ऊपर जाने के लिए जो भी रिस्ट्रिक्शंस थी, एनओसी लेने पड़ते थे, वो हमने अब सब इजी कर दिए, हमने आसान कर दिया कि अब ऊपर कंस्ट्रक्शन जितनी भी जाए तो लोग जा सकते हैं। इसमें कच्ची आबादियाँ हैं, अब शहरों के बीच में कच्ची आबादियाँ हैं, वैसे के वैसे रह रहे हैं, मुश्किल जगह पे, वहाँ सीवरेज का कोई सिस्टम नहीं है, वेस्ट डिस्पोजल नहीं है। तो उसके लिए हमने अभी एक तो लॉन्च किया अपना ब्लू एरिया का प्रोजेक्ट इस्लामाबाद में, दो और कर रहे हैं, एक इंशाल्लाह कराची में कर रहे हैं, एक लाहौर में कर रहे हैं। ये मेगा प्रोजेक्ट्स हैं। इस प्रोजेक्ट का भी मकसद ये है कि एक पूरा ब्लू एरिया के कमर्शियल, ये मल्टी बिलियन रुपीस का प्रोजेक्ट है, लेकिन इसकी जो आमदनी होगी, हमने फैसला किया है उस आमदनी से वो जो कच्ची आबादियाँ हैं उधर हम कंस्ट्रक्शन करेंगे, इस आमदनी से वहाँ कंस्ट्रक्शन करेंगे, उनके ऊपर वर्टिकल फ्लैट्स देंगे ताकि वो वहाँ उधर ही रह सकें, उनकी मलकियत अपनी हो। तो वो सिस्टम जो कि इतनी देर से चला आ रहा और फैलती जा रही है कच्ची आबादियाँ, ताकि उनके लिए भी हाउसिंग करें जो कि गरीब तरीन लोग हैं। मैं आखिर में फिर से आप सबको मुबारक देता हूँ, मिनिस्टर साहब आपको, सेक्रेटरी साहब, डीजी साहब, आप सबको। और मैं ये जो अब हमारा जो चल पड़ा है नया ये हाउसिंग का प्रोजेक्ट, नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोजेक्ट, इसका इंशाल्लाह जो मैं देख रहा हूँ, ये हम वो अब कोशिश करने जा रहे हैं जो बहुत पहले पाकिस्तान में होनी थी, कि उन लोगों के लिए हम अब ये केटर करेगा जो अब तक अपने लिए घर नहीं बना सकते। और इससे ना तो सिर्फ एक, जिस तरह मैंने कहा, कंस्ट्रक्शन की बूम होगी, इससे कंस्ट्रक्शन होगी, इंडस्ट्रीज बनेंगी, रोज़गार मिलेगा, खुशहाली आएगी, लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि अल्लाह की बरकत आएगी इस मुल्क पर। हज़रत अली का कॉल है कि कुफर का निज़ाम चल जाएगा लेकिन जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। वो निज़ाम जिसमें नाइंसाफ़ी हो, जिसमें रहम ना हो, जिसमें एहसास ना हो, वो निज़ाम नहीं चलता। क्योंकि वहाँ जो लोग मुश्किल में होते हैं, जो गरीब लोग होते हैं, उनकी दुआएं नहीं मिलती उस सिस्टम को।
आप मैंने जो दुनिया देखी है स्कैंडिनेविया में, मैं खास तौर पे गया हूँ, जो मैंने वहाँ देखा, वहाँ एक इंसानियत का निज़ाम है, उधर कंपैशन है, उधर देखते हैं कि एक आम आदमी की बुनियादी ज़रूरियात पूरी करती है रियासत, अल्लाह की भी बरकत आती है, वहाँ खुशहाली है। हमारे हम जब से पाकिस्तान बना है, हमने ये रियलाइज नहीं किया कि स्टेट की जिम्मेदारी है कि वो जो लोग, और जो मैं वर्ड यूज़ करता हूँ, ज़िंदगी की रेस में पीछे रह जाते हैं, ये हमारी जिम्मेदारी होती है रियासत की कि हम उनकी मदद करें। और उसमें बुनियादी ज़रूरत है लोगों की, सर पे छत हो। हमने हमेशा हम देखते थे लाहौर में, जब जैसे आओ पुराने ज़माने में जब आते थे वो रावी का ब्रिज क्रॉस करते थे और दाता साहब के सामने गुजरते थे, पेवमेंट्स के ऊपर लोग सोए हुए हैं, रात को सारी बड़े ट्रक आ रहे हैं, उनका सारा गन भी जा रहा है उनके ऊपर, उसकी सारी पोल्यूशन भी जा रही है, और वहाँ पर लोग सोए। कभी किसी ने नहीं सोचा कि उनके उनके लिए भी कुछ कुछ करना चाहिए, हमारे ये भी पाकिस्तानी हैं, ये भी इंसान हैं। और एक मैंने फैसला किया कि मैंने हमेशा सोचा था कि जब भी मुझे मौका मिले तो मैं इनके लिए कुछ करूँगा, तो एक हमने पनाहगाह बनाई उनके लिए। आप यकीन करें कि खुद ही एक बनाई, खुद ही पनाहगाह बननी शुरू हो गई, लोग कहते जी हम यहाँ बनाना चाहते हैं, अब तकरीबन 160 पनाहगाह बन चुकी हैं पाकिस्तान में। और सारा जो वहाँ खाना पीना देते हैं उन लोगों को जो आते हैं वहाँ, वो सब पाकिस्तानी खुद ही लोग आ रहे हैं सामने, उनको केटर करते हैं, वॉलंटियर्स हैं, खाना स्टेट का खर्चा भी नहीं हो रहा, लेकिन स्टेट का ने सिर्फ एहसास दिखाया और बाकी खुद ही एक सिलसिला चल पड़ा। उसी तरह हमने फैसला, ये मैंने अपने केपी में जब हमारी गवर्नमेंट थी, हमने फैसला किया कि गरीब घराने के अंदर अगर एक बीमारी हो जाती है किसी को भी, उनका वैसे ही इतना टाइट बजट होता है, मुश्किल से वो अपने बच्चों को खाना पीना दे रहे होते हैं। एक बीमारी होती है, सारे घर चीज़ें चूज़ें बेच के, और ख़ास तौर पर अगर एक ऐसी बीमारी हो जो कि जिसका महंगा इलाज है, जिस तरह कैंसर है, तो वो सारा घर गुर्बत के नीचे चला जाता है। तो हमने तब फैसला किया हेल्थ कार्ड का, हमने केपी में एक गरीब ख़ानदानों को फैसला किया कि हम हेल्थ कार्ड्स देंगे। आप ये सोचें कि उससे इतना मेरे ख्याल में और भी चीज़ें थी, लेकिन असल में पहली दफ़ा अगर एक गवर्नमेंट को पख्तूनख्वा के लोगों ने दूसरी दफ़ा वोट दिया, बल्कि ज़्यादा वोट दिया जो कि पीटीआई के गवर्नमेंट को, कि पहले कोलिशन गवर्नमेंट थी और 2/3 मेजॉरिटी दी, मेरे ख्याल में उस पर एक बहुत बड़ी वजह वो हेल्थ कार्ड था, कि आम आदमियों ने, जिनकी एक आम ख़ानदान के अंदर एक कार्ड आया उस वक़्त को, 5.5 लाख रुपया वो था कि वो ख़ानदान उसको अपने कहीं भी जाके इलाज करवा सकता था। अब हमने जो हेल्थ कार्ड दिया 7,20,000 का, ये पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट ने फैसला किया कि सारे गरीब ख़ानदानों को वो पहुँचा देंगे इस बारे कि पंजाब में अब तक हम 50 लाख घरों को हेल्थ कार्ड दे चुके हैं और इंशाल्लाह 10 लाख को और देंगे, और बलूचिस्तान में भी इलाकों में हम दे रहे हैं हेल्थ कार्ड। हम अपने हमने फैसला किया कि जो भी फिज़िकली हैंडीकैप्ड हैं, जिनको स्पेशल पीपल कहते हैं, उनके लिए भी हमने फैसला किया है। हमारे जो मैं इनका क्या ख्वाजा सिरा ट्रांसजेंडर जो है हमारे, उनको हमने फैसला किया कि उनको सबको हेल्थ कार्ड देंगे, और इससे हमारा कितना खर्चा हो गया। लेकिन आप ये सोचें कि कितने लोगों की जिंदगियां चेंज हो गई, कितने लोगों को घरों में कॉन्फिडेंस है कि अगर हमारे घर में बीमारी हो तो कम से कम ये नहीं मसला आएगा कि वो सारा घर परेशान बैठा होता है हाथ पे हाथ रख के कि हम किधर लेके जाए, हमारे पास पैसा ही नहीं है। और इसी से इंशाल्लाह आप देखेंगे इस हेल्थ कार्ड से अब जो अगला कदम हम लेने लगे हैं, हम अपना सारा हेल्थ सिस्टम ठीक करेंगे, क्योंकि गवर्नमेंट कभी भी इतने हॉस्पिटल नहीं बना सकती जिसकी ज़रूरत है हमारे 21 करोड़ लोगों की। तो हम अब प्राइवेट हॉस्पिटल्स को अब उनके लिए आसानियां पैदा करें कि कोई भी प्राइवेट हॉस्पिटल बनाए पाकिस्तान में, उनके लिए हम ड्यूटी फ्री इक्विपमेंट कहेंगे कि कोई भी हेल्थ इक्विपमेंट ड्यूटी फ्री मंगवाए,
और कोई भी इंसान उन हॉस्पिटल में जा सकता अपना हेल्थ कार्ड लेके, तो एक हेल्थ कवर देंगे इंशाल्लाह पाकिस्तान में। जो जो मुश्किल है, जो मैं आपको फिर भी कह दूं, जो हमारे लिए और जो असल चैलेंज है वो ये कि हमने अपना गवर्नमेंट का स्कूलिंग सिस्टम ठीक करना है। और ये स्कूलिंग सिस्टम जो गवर्नमेंट का है, ये चैलेंज इसलिए है कि ये 70 साल से ये हमने इसको निगलेक्ट किया। 3-tier सिस्टम बना दिया, इंग्लिश मीडियम, उर्दू मीडियम और दीनी मदरसे। हमने इसको एक सिस्टम लेके आना है। और मुझे बड़ी खुशी है कि अब हम हमारी जो फेडरल एजुकेशन जो हमारी मिनिस्ट्री है, उसने बड़ी मेहनत से अब एक सिलेबस, कोर सिलेबस लेके आ रहे हैं कि सारे बच्चे, चाहे वो मदरसों में होंगे, चाहे वो उर्दू मीडियम में होंगे, इंग्लिश मीडियम में, एक कोर सिलेबस इंशाल्लाह हम अगले साल तक लेके आ रहे हैं कि सारे स्कूलों में एक कोर सिलेबस सबको पढ़ना पड़ेगा, उसके ऊपर एक्स्ट्रा सब्जेक्ट वो स्कूल फैसला कर सकता है, लेकिन कोर सिलेबस एक सबके लिए होगा, ताकि कौम बने, ताकि जो हमारी मुख्तलिफ किस्म के कल्चर्स डेवलप हो रहे हैं ये ख़त्म हो। अभी औरत मार्च हुई, इसके ऊपर आपने खुद ही देख लिया कि एक मुख्तलिफ कल्चर नज़र आ गए हैं कि मुल्क में, ये अच्छी कल्चरल इशू। और ये किधर से आता है? स्कूलिंग सिस्टम से। एक स्कूल सिस्टम में हम एक कल्चर पढ़ाते हैं जिसका कोई ताल्लुक ही नहीं होता बाकी जो स्कूल सिस्टम में पढ़ा जा रहा है। तो कौम नहीं बन सकती ऐसे, कोर सिलेबस सारी कौम को एक पढ़ना चाहिए। और इंशाल्लाह वो बड़ी मेहनत से हमारी एजुकेशन मिनिस्ट्री ने किया है। ये हमारे लिए ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि ये बड़ा एक बहुत बड़े स्केल पे चेंज आएगा। इस वक्त हम बात करें तकरीबन 4-5 करोड़ हमारे स्कूल में बच्चे पढ़ रहे हैं, इनके लिए जो सिस्टम है उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। लेकिन फिर से मैं कहता हूँ, वो चाइनीज़ प्रोवर्ब है कि 1000 मील के सफ़र पे जाने के लिए पहला कदम लेना पड़ता है। और इंशाल्लाह ये हमारा पहला कदम होगा कि हमारा एजुकेशन सिस्टम सिंथेसाइज हो एक ही किस्म का, ताकि तबके ना पैदा हो अपने मुल्क के अंदर। सबको पता हो अपने दीन का, सबको पता हो, अगर हमने सारों को हायर एजुकेशन के लिए अंग्रेज़ी पढ़ानी है तो सबको अंग्रेज़ी पढ़नी आए। ये ना हो कि एक छोटे से तबके को आए और वो फिर अपने आप को सुपीरियर समझे कि उसको अंग्रेज़ी आती है बाकियों को नहीं आती। तो एक सिस्टम लेके आए सारे मुल्क के लिए। तो हमारा जो है तालीम, इस पे जोर, सेहत पे लोगों को, हाउसिंग के ऊपर, और उसके अलावा जो वो भी बड़ा चैलेंज है कि एक आम आदमी अगर बीमार होता है, एक आम आदमी अगर अदालत में जाता है तो हुकूमत उसके लिए वकील करके दे। यानी गरीब आदमी अगर उसको, उसके पास पैसा नहीं है वकील करने के लिए, तो इसका मतलब उसे इंसाफ नहीं मिलेगा। उसके लिए हमने एक नया कानून लेके आए हैं लीगल एड का, कि इंशाल्लाह गवर्नमेंट पूरी जोर लगाएगी कि एक आम आदमी को जिसके पास पैसा नहीं है उसको इंसाफ देने के लिए इंशाल्लाह हम अब वकील करके देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।